everyone, this is Devin Prashad taking on another lecture on the C series that I am going to conduct. So this is the C series for the first semester students who are just struggling with understanding the C language, because that is the core computer science subject for the computer science students. So we just started the series with our students, and now we are approaching towards the end of this lecture series. So one important lecture you are getting today, that is on the strings. So let's begin. So first let's understand the definition of the string. It's very simple. A string is a group of characters that has a special character which is called null character at the end. So this single character, which is written in the single quote starting with this slash, and then this is zero, this is zero, this is not O, this is zero. So this is called null character. Okay, so every string, everything, every group of character that is contained together, and we generally look at that string in our programming like this, something which is written in the double quote, actually stored like this as an array in the computer, and at the end definitely there will be a null character. Okay, so such group of character is known as string. Okay, so string is nothing but the big brother of array. हम उसको array नहीं बोल रहे और string बोल रहे, और string बोल कर करके हम अब सारी चीज़ें नहीं ले आएंगे और array को हम लोग behind the scene ही रखेंगे. For example, अगर आप कुछ भी double quotes के अंदर में लिख रहे हो तो कंप्यूटर उसको स्ट्रिंग मान के चलेगा, लेकिन कंपाइलर टेक्निकली रैम में उस ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स को एज एन एरे ही मेंटेन कर रहा होगा. लेकिन उस एरे में एक स्पेशल चीज़ है, एक खास बात है, और वो खास बात क्या है कि उस एरे में सारे ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स लास्ट में टर्मिनेट होते हैं बाय द सिंगल कैरेक्टर विच वी कॉल नल करेक्ट. फॉर एग्जाम्पल, एक छोटा सा एग्जाम्पल और ले लेते हैं. आप सपोज कहीं पे भी प्रोग्राम में ऐसे लिख दो H E L L O, तो कंपाइलर इसको कैसे स्टोर करने वाला है, एक एरे बनाने वाला है. पहला रखेगा H, फिर रखेगा E, फिर रखेगा L, फिर लिखेगा L, फिर लिखेगा O, और लास्ट में ये नल कैरेक्टर इंसर्ट कर देगा. इस तरीके से एक एरे मेंटेन करने वाला है. ये एरे है, और एरे ग्रुप ऑफ कैरेक्टर कह लो या एरे ऑफ कैरेक्टर कह लो, टेक्निकली कंप्यूटर ऐसे मेंटेन कर रहा होता है, लेकिन हमें कैसे डील करना है, इस फॉर्मेट में डील करना है. सो हम एज ए प्रोग्रामर इस फॉर्मेट में लिखेंगे समथिंग इन द डबल कोट, और टेक्निकली वो मेंटेन हो रहा होगा एज एन एरे ऑफ कैरेक्टर्स, और इस एरे ऑफ कैरेक्टर्स में लास्ट कैरेक्टर क्या होने वाला है, नल कैरेक्टर होने वाला है. सो दिस इज द सिंपल मीनिंग ऑफ द स्ट्रिंग. सो हाउ वी आर अंडरस्टैंडिंग द स्ट्रिंग, स्ट्रिंग इज अ ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स that has a special character called null character at the end. ये definition आपको हमेशा याद रखनी है. Now the second point is, how can we declare and initialize a string? So for the sake of understanding, we start with first way, then in this way we will be understanding there are four methods, or there may be four ways in which we can deal with this string. I mean, इन चार तरीकों में हम लोग declaration और initialization कर सकते हैं string का. सबसे पहला तरीका बहुत basic समझने के लिए, जैसे अभी हमने बताया कि array का string का definition क्या कहता है, कि वो एक array of characters है. तो जब भी मुझे कोई string बनानी होगी C language के अंदर में, तो मैं simply एक एरे ऑफ कैरेक्टर डिसाइड कर लूँगा या डिक्लेयर कर लूँगा. जैसे पहला वाला एग्जांपल देखिए, मैंने लिखा कैर नेम और ये ब्रैकेट लगा दी. ये ब्रैकेट लगते ही ये पता चल रहा है कि नेम इज एन एरे ऑफ कैरेक्टर, और राइट साइड पे असाइन कर दिया डबल कोट्स में माई ए यू पी. सो नाउ दिस माई ए यू पी इज एक्चुअल द स्ट्रिंग, इज एक्चुअली एन स्ट्रिंग, एंड इट इज गेटिंग स्टोर्ड इन दिस नेम एरे. एंड now technically we call this name array as a string, and we call simply it is a string and its name is name. Okay, so that will be the simple thing. The same thing can be done in this way in two lines. Pehla wala kya hai, ek hi line mein declaration aur initialization ho gaya. Second line mein kya, humne declaration ko alag kiya, initialization ko alag kiya. Jaise humne pehle declare kar liya char name
ब्रैकेट में दिया 20 और सेमी कॉलन से बंद कर दिया, तो दैट इज द सिंपल डिक्लेरेशन। और बाद में कहीं पे जाकर करके माई एओपी को असाइन कर दिया। नाउ जस्ट टू टेल यू व्हाट इज द डिफरेंस एंड व्हेन यू विल बी यूजिंग दिस लाइन और यू विल बी डूइंग दिस थिंग, सो यू हैव टू नोटिस वन थिंग दैट व्हेन यू आर राइटिंग दिस वे यू आर नॉट स्पेसिफाइंग एनी साइज इन दिस कैरेक्टर एरे। कोई स्पेस या साइज आपने डिफाइन नहीं किया। जब नहीं करते हैं डिफाइन तो वो क्या करेगा, जितने भी माई एओपी में कैरेक्टर्स हैं प्लस वन करके उतना साइज वो मान लेगा। फॉर एग्जाम्पल अभी माई एओपी में कैरेक्टर गिने तो माई वन टू स्पेस को भी गिनेंगे 3 देन 4 5 6 और एक नल कैरेक्टर, तो 7 साइज का ये एरे बनाने वाला है। इसको कैसे पता चलता है, वो बस इस राइट साइड के स्ट्रिंग को देख लेता है, उसके अंदर के कैरेक्टर ढूंढ लेता है, उसमें प्लस वन कर करके उतना साइज का एरे ये बनाने वाला है। लेकिन जब आप इनिशियलाइजेशन नहीं कर रहे हो सेम लाइन में, तो आपको हमेशा एरे का साइज बताना पड़ेगा, क्योंकि बिना साइज का एरे सी में बनता ही नहीं। अगर आप इस तरीके से लाइन लिखना चाहोगे सी एच ए आर नेम और ब्रैकेट में कुछ नहीं देने वाले, तो सी में एरर आने वाली है। सिंपल सा आइडिया एरे में हम लोगों ने पढ़ा है कि एरे में जब भी डिक्लेरेशन करना हो तो हमें साइज जरूर बताना होता है। तो अगर हमें केवल एरे बनाना था, कैरेक्टर एरे बनाना था जिसको हम बाद में स्ट्रिंग कहने वाले हैं, तो हमें उसका साइज बताना पड़ेगा। उसके बाद भले ही आप इतने कैरेक्टर से कम या ज़्यादा आप कोई भी स्ट्रिंग असाइन कर सकते हो। जब अगर कम करोगे तो बाकी वेस्टेज हो जाएगा, अगर ज़्यादा करोगे तो एरे का साइज बढ़ कर कर करके उसमें वो स्ट्रिंग आने वाली है। सो दैट विल बी द सिंपल थिंग। ओके, फाइनली आपने ये वाला लाइन से तो बहुत सिंपल तरीके से एक स्ट्रिंग को डिक्लेयर कर लिया, इनिशियलाइज कर लिया। लेकिन प्रिंट करना हो तो कैसे करना है, तो प्रिंट करने का सिंपल सा तरीका यहाँ पे है। आई अगेन प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट हम यूज़ कर रहे हैं, बट द स्पेशल थिंग टू नोटिस इज नाउ फॉर द स्ट्रिंग वी हैव वन न्यू फॉर्मेट स्पेसिफायर दैट इज परसेंट एस। याद करने का क्या तरीका है, अभी तक हमने स्ट्रिंग नहीं पढ़ी थी तो हम लोग परसेंट डी परसेंट सी परसेंट एफ को जानते थे। अब हम स्ट्रिंग पढ़ने वाले हैं इसलिए हमारे पास एक नया स्पेसिफायर भी शुरू हो गया, परसेंट एस। परसेंट एस मतलब स्ट्रिंग, कहीं भी परसेंट एस दिखाई दे फॉर्मेट स्पेसिफायर में तो समझ जाना कि आप किसी स्ट्रिंग को प्रिंट करने वाले हो, और यहाँ पे आपने उस स्ट्रिंग का नाम दे दिया। तो इस तरीके से ये वाला जो सिंपल सा एग्जांपल है, पहला तरीका है, सिंपल तरीका किसी भी स्ट्रिंग को डिक्लेयर करने का, इनिशियलाइज करने का और प्रिंट करने का। ओके, लेकिन इस तरीके में एक ड्रॉबैक है, नाउ द सेकेंड थिंग इज वो पहला वाला तरीका तो हम बहुत कम ही यूज़ करते हैं, लेकिन बार बार हमें स्ट्रिंग को यूजर से पूछना होता है। तो जब हम यूजर से कोई भी चीज़ पूछते हैं, सभी को पता है कि फॉर दैट वी ऑलवेज यूज स्कैनफ। तो अगेन स्ट्रिंग अगर हमें यूजर से पूछनी है तो अगेन वी कैन यूज स्कैनफ। स्कैनफ यूज़ करने का सिंपल सा तरीका होता है, बट यू कैन फाइंड वन नोटिस वन इम्पॉर्टेंट थिंग हियर। यहाँ पे जब आपने स्कैनफ लिखा, परसेंटेज लिखा, क्योंकि आप स्ट्रिंग को मांगने वाले हो, तो जनरली आप यहाँ पे वेरिएबल के साथ में एड्रेस ऑफ ऑपरेटर लगाते हो, देन नेम ऑफ द वेरिएबल लिखते हो। लेकिन यहाँ पे आपने एड्रेस नहीं लगाया, सिर्फ नेम लिखा। नेम क्या है, कैरेक्टर एरे का नाम है, वो लिखा और ये एड्रेस ऑफ ऑपरेटर नहीं लगाया। इसके पीछे रीजन क्या है, तो रीजन जब हम लोगों ने लास्ट टाइम पे एरे पढ़ा था तो हमने वहाँ पे एक चीज़ पढ़ी थी, क्या कि एरे का नाम खुद अपने आप में क्या होता है, बेस एड्रेस होता है। अगर ये एक एरे है जिसी को हम बाद में स्ट्रिंग कहेंगे, अभी ये एरे है, कैसा एरे है, कैरेक्टर एरे है, तो इसका जो नाम है ये खुद अपने आप में एड्रेस है, तो एड्रेस के आगे एड्रेस ऑफ ऑपरेटर क्यों लगाना। तो इसीलिए जब भी आप स्कैनफ में स्ट्रिंग को मांग रहे होगे तो आप कभी भी एड्रेस ऑफ ऑपरेटर नहीं लगाएंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको नोट करके चलना है। नाउ देयर इज अ लिमिटेशन, कि लिमिटेशन सिंपल है कि स्कैनफ कभी भी मल्टी वर्ड स्ट्रिंग नहीं ले सकता। मल्टी वर्ड स्ट्रिंग का मतलब क्या है, जैसे सपोज मैंने एक स्ट्रिंग लिखी ए और उसमें मैंने लिखा हेलो, तो ये क्या है, सिंगल वर्ड स्ट्रिंग हो गया। वही स्ट्रिंग मैं लिख देता हूँ हेलो स्पेस दिया हाय, अब ये क्या हो गया, मल्टी वर्ड स्ट्रिंग हो गया। तो स्कैनफ इसको हैंडल नहीं कर पाता। सिंगल वर्ड स्ट्रिंग को तो हैंडल कर पाएगा, लेकिन मल्टी वर्ड स्ट्रिंग को हैंडल नहीं कर पाएगा।
तो इसका क्या सोल्यूशन है? तो इसका सोल्यूशन ये है कि आपको दो नए फंक्शन और यूज़ करने पड़ेंगे, समझने पड़ेंगे, वो है पुट्स एंड गेट्स। गेट एस, पुट एस, वट एवर यू कैन रेफर टू दीज फंक्शंस। तो पुट्स है एनालॉगस टू प्रिंट एफ, ये बिल्कुल प्रिंट एफ के जैसा है, और गेट्स जो है वो स्कैन एफ के जैसा है। स्कैन एफ में मल्टी वर्ड नहीं आते थे, अब गेट में, गेट एस में मल्टी वर्ड आने लगेंगे। लेकिन साथ ही पुट्स और प्रिंट एफ में भी एक डिफरेंस आ जाता है। पुट्स एक बारी में एक ही स्ट्रिंग प्रिंट कर सकता है, लेकिन प्रिंट एफ बहुत बड़ी और मल्टी वर्ड स्ट्रिंग को प्रिंट कर सकता है। तो जो गेट्स में और स्कैन एफ में है उसका ठीक उल्टा पुट्स और प्रिंट एफ में हो जाता है। यहाँ पे समझ लेते हैं, आपने एक स्ट्रिंग बनाई, सी एच ए आर नेम, साइज रखा 20। इसका मतलब आप एक स्ट्रिंग बनाने वाले हो, इसमें 20 कैरेक्टर्स रखने वाले हो। आपको पूछना है यूजर से, तो आपने पुट्स लिखा, एंटर लिखा। अब इस पुट्स में एंटर के बाद में इस नेम को एक साथ कॉमा करके वगैरह वगैरह ऐसे नहीं रख सकते, क्योंकि पुट एक बारे में एक ही स्ट्रिंग हैंडल करता है, और जब भी ये स्ट्रिंग को प्रिंट करेगा तो कर्सर हमेशा न्यू लाइन में आ जाएगा। तो पुट्स लिखा, अंदर लिख दिया एंटर, जो यूजर को पता चल गया कि एंटर करना है कोई स्ट्रिंग। उसके बाद गेट्स लिखा और नेम ले दिया, ये वाला जो नेम है गेट्स को दे दिया। तो इससे क्या पता चल रहा है कि अब आप जो भी यूजर से पूछ रहे हो वो कहाँ चला गया, इस नेम नाम के स्ट्रिंग में चला गया, यूजिंग दिस गेट्स। और फिर पुट्स करके आपने यू एंटर्ड और फिर इस फाइनल इस वैल्यू को प्रिंट कर दिया। तो अब आपको एक चीज़ समझ में आ रही होगी कि वाई वी आर यूजिंग गेट्स एंड पुट्स, क्योंकि मल्टी वर्ड स्ट्रिंग को हमें हैंडल करना है। तो मल्टी वर्ड स्ट्रिंग जहाँ पे भी आएगी आपको लेना होगा, तो आपको गेट्स और पुट्स यूज़ करना है। ओके, ये हो गया तीसरा तरीका स्ट्रिंग के साथ में डील करने का। सबसे चौथा तरीका जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, रिकमेंडेड है, और क्यों रिकमेंडेड है इसके बारे में अब हम लोग डिस्कस करते हैं। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है पॉइंटर। पॉइंटर सभी ने पता है, अभी लास्ट वाले लेक्चर में हमने पॉइंटर को अच्छे से समझा है। तो पॉइंटर जब भी आएगा वो बोलेगा कि मैं भी ये काम कर सकता हूँ, आई मीन मैं भी किसी स्ट्रिंग को बना सकता हूँ, पॉइंट कर सकता हूँ और स्ट्रिंग के साथ में डील कर सकता हूँ। कैसे कर सकता हूँ? तो अभी तक आप बना रहे थे कैर नेम, ब्रैकेट दे के साइज दे रहे थे, अब आपको नहीं करना, अब आपने लिखना है कैर, एक पॉइंटर बना देना है पॉइंटर पे, और राइट साइड पे जैसे आप असाइनमेंट करते हो स्ट्रिंग का समथिंग विच इज रिटन इन द डबल कोट, वो आप दे दोगे। तो अब आपका सिंपली क्या हो रहा है, कहीं मेमोरी में माई ए यू पी स्लैश जीरो बन करके एक स्ट्रिंग बन रही है, और इसके लिए एक पॉइंटर बन जा रहा है पी, और ये पी ऑटोमेटिकली इस एरे का बेस एड्रेस को कंटेन करके रखने वाला है। तभी तो पॉइंटर है। पॉइंटर क्या है? एक ऐसा वेरिएबल जो एड्रेस रखता है किसी और वेरिएबल का। इस वाले केस में ये किसका एड्रेस रखने वाला है? ये जो स्ट्रिंग मेमोरी में जहाँ से भी स्टार्ट हो रही है, मान लो 5001 से स्टार्ट हो रही है, तो ये पी 5001 को, जिसे हम बेस एड्रेस भी कहते हैं, रखने वाला है। बस ऐसा कर देने से ये जो है एक स्ट्रिंग को पॉइंट करने लगेगा, यानी कि अब ये स्ट्रिंग के साथ में खेल सकता है। अब मान लो इस स्ट्रिंग को प्रिंट करना है, तो सिंपली पुट्स भी यूज़ कर सकते हो, पी दे दिया पुट्स को प्रिंट करेगा, और प्रिंट एफ भी लगा सकते हो, पी दे दिया परसेंटेज लगा कर करके, तो ये प्रिंट हो रहा होगा। बट द इम्पॉर्टेंट लाइन इज दिस, इन दिस वे यू आर गोइंग टू क्रिएट योर स्ट्रिंग। ओके, अब बात आती है कि ये वाला रिकमेंडेड और इम्पॉर्टेंट क्यों है। तो बहुत सिंपल सा एग्जांपल से समझते हैं कि मान लो आपने एक स्ट्रिंग बनाई एस टी आर वन, यहाँ पे उसमें रख दिया हेलो। फिर आपने एक स्ट्रिंग बनाई सी एच ए आर एस टी आर टू, सॉरी आई फॉरगॉट टू इंक्लूड दिस साइज इन दिस, ओके एस टी आर टू। अब आप एक सिंपल सा काम करना चाहते हो, एस टी आर वन को एस टी आर टू में असाइन करना चाहते हो और फिर एस टी आर टू को प्रिंट करना चाहते हो, तो यहाँ पे जाके आपका जो सी का कंपाइलर है वो एरर कर देगा। इस वाले केस में एरर आने वाली है, वो ये बोलेगा कि अगर आपने स्ट्रिंग को एरे से बनाया है तो मैं असाइनमेंट नहीं कर पाऊंगा, सॉरी। ओके, बट ये काम करना है तो उस वाले में एक ही सोल्यूशन है हमारे पास कि स्ट्रिंग को एरे से मत बनाओ, पॉइंटर से बनाओ। तो यहाँ पॉइंटर पी से बना दिया, और यहाँ पे एक नया पॉइंटर स्ट्रिंग बनाने के लिए लिया पॉइंटर क्यू। अब आप क्यू में पी को बना दोगे, असाइन कर दोगे, और लास्ट में क्यू को अगर आप प्रिंट करोगे पुट से तो वो प्रिंट कर लेगा, यानी कि यहाँ पे आने वाली है नो एरर। रीजन क्या है
कि भैया पॉइंटर इसको आराम से हैंडल कर सकता है। क्यों? क्योंकि जब आपने ये वाली लाइन लिखी होगी तो कहीं पे मेमोरी में HELLO और एक नल कैरेक्टर के साथ में पॉइंटर बन गया। इसके लिए एक पॉइंटर था ऑलरेडी, व्हाट P। अब आप ये वाली लाइन लिख करके सिर्फ ये बता रहे हो कि इसी जगह पे एक पॉइंट करने के लिए एक और वेरिएबल या एक और पॉइंटर बन गया, जिसे हम बोल रहे हैं क्यू। तो अब क्यू और पी दोनों एक ही को पॉइंट कर रहे हैं। क्यू को भी प्रिंट करोगे तो भी हेलो प्रिंट होगा, और पी को भी प्रिंट करोगे तो भी हेलो ही प्रिंट करोगे। तो ये बस बिकॉज ऑफ दिस रीजन वी ऑलवेज रिकमेंड दैट प्लीज क्रिएट योर स्ट्रिंग यूजिंग द पॉइंटर नोटेशंस। ओके, सो ये तो पॉइंटर की अंडरस्टैंडिंग थी कि कैसे हम पॉइंटर को बनाएंगे और कैसे हम लोग पॉइंटर के साथ में डील करेंगे। दूसरा पार्ट होता है पॉइंटर के साथ में कुछ ऑपरेशंस भी होते हैं, वो हम अप्लाई करके देखते हैं। तो ऑपरेशंस को स्टार्ट करने से पहले, डेमोन्स्ट्रेट करने से पहले, हम एक छोटा सा डेमोन्स्ट्रेशन अपना कर लेते हैं किसके साथ, जो अभी तक हम लोगों ने पॉइंटर को बनाने के चार तरीके सीखे हुए हैं। तो फॉर दैट आई विल टेक यू टू दिस टर्बो सी सी प्लस प्लस IDE। दिस इज द एडिटर, एडिटर ओपन है, हम इसमें टाइपिंग करना स्टार्ट करेंगे, सोर्स कोड लिखना स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने का सबसे पहला तरीका क्या है? ऑल्ट एफ और फाइल को आप करोगे सेव, किस एक्सटेंशन के साथ में? POINTER पॉइंटर वन डॉट सी, डॉट सी एक्सटेंशन के साथ में ऑलरेडी है, कोई बात नहीं, ओवरराइट होने दो। पहली लाइन क्या लिखते हैं? इंक्लूड stdio.h। सेकेंड लाइन क्या लिखेंगे? इंक्लूड conio.h, देन योर मेन फंक्शन। विद इन द मेन फंक्शन देयर आर टू कर्ली ब्रेसेस, फर्स्ट मार्कर ACLR SCR एंड सेकेंड मार्कर इज योर getch। ओके, देन द फर्स्ट प्लेस बिफोर द CLR SCR इज रिजर्व फॉर द डिक्लेरेशन पर्पजेस। जितना भी डिक्लेरेशन है आपका CLR SCR से ऊपर होना चाहिए। अभी मुझे क्या करना है, एक स्ट्रिंग बनानी है, उसका नाम मुझे रखना है, मान लेते हैं नेम, और उसमें हम MyAUP नाम का एक स्ट्रिंग रखना चाहते हैं। तो सबसे सिंपल तरीका, पहला तरीका देख लेते हैं। यहाँ पे मैं इसको अडॉप्ट करने के लिए मैं इसको लिख लेता हूँ फर्स्ट वे। फर्स्ट वे बहुत सिंपल तरीका, जैसे हम लोग करते हैं ना, कैर नेम, साइज बताना हो आप बता भी सकते हैं, नहीं बताना हो तो ऑटोमेटिकली वो कैलकुलेट कर लेगा। तो MyAUP ये मैंने लिख दिया। देन अब हम इसको सिंपली प्रिंट करना चाहते हैं, हमें पता है प्रिंट एफ होता है, परसेंट एस होता है, एंड यहाँ पे हमें सीधे सीधे उस वेरिएबल का नाम, अभी स्ट्रिंग का नाम देना है, हमने दे दिया। ऑल्ट एफ करेंगे, सेव करेंगे, ऑल्ट आर करेंगे, रन करेंगे, एंड देन यू सी द आउटपुट, माई AUP इज गेटिंग सक्सेसफुली प्रिंटेड। ओके, सो व्हाट यू डन इन दिस वे, यू जस्ट क्रिएटेड अ स्ट्रिंग एंड इनिशियलाइज इट, एंड देन यू आर प्रिंटिंग इट यूजिंग द प्रिंट ऑफ स्टेटमेंट। बट द इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज परसेंट एस, वेन एवर यू वॉन्ट टू प्रिंट इट, प्रिंट अ स्ट्रिंग, यू हैव टू यूज परसेंट एस। ओके, इंटीजर के लिए क्या होता है? परसेंट डी। फ्लोट के लिए क्या होता है? परसेंट एफ। कैरेक्टर के लिए क्या होता है? परसेंट सी। लेकिन स्ट्रिंग के लिए क्या होगा? परसेंट एस। ओके, ये पहला तरीका था, हम इसको कमेंट कर लेते हैं। इसी चीज़ को करने का दूसरा तरीका भी तो हो सकता है, आई मीन दूसरा तरीका, या इसी चीज़ को करने का कि हम लोग कैर नेम पहले लिख दें और नीचे कहीं जाके CLR SCR के बाद कहीं जाके नेम में हम अपनी स्ट्रिंग को रख दें MyAUP, ऐसा हमने सोच रखा है। लेकिन अभी एक एरर आने वाली है, एरर ये आने वाली है, अगर आपने गलती से सोचा अच्छा इस समय यहाँ पे अपने आप ले ले रहा था, यहाँ पे भी अपने आप ले ले रहेगा, तो ऐसा नहीं होगा। क्योंकि आप सिंपली क्या कर रहे हो, तीन एरर आ गए। तीन एरर क्या है कि द साइज ऑफ नेम इज अननोन और जीरो, ये कभी हो ही नहीं सकता, यहाँ पे साइज बताना पड़ेगा। तो मान लेते हैं कि भैया 20 कैरेक्टर हम रखने वाले हैं स्ट्रिंग में, अब 20 में से हम लोगों ने 6-7 कैरेक्टर रखे और हम इसको प्रिंट करना चाहते हैं। अब देयर इज़ नो प्रॉब्लम, ये आराम से प्रोग्राम चलेगा। एक एरर फिर भी आ रही है, एरर एल वैल्यू रिक्वायर्ड। ओके, नाउ वी कैन नॉट असाइन दिस स्ट्रिंग लाइक दिस। ओके, एंड व्हाट्स द रीजन बिहाइंड इट? अगेन दिस असाइनमेंट इज पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ पॉइंटर, सो बिना पॉइंटर के ये चीज़ नहीं होने वाली। ओके, सो द सेकेंड वे, प्लीज़ एक्सक्यूज मी फॉर दैट, कि देयर विल बी ओनली वन वे ऑफ इनिशियलाइजिंग एंड डिक्लेयरिंग द एरे लाइक दिस,
you cannot use the second way. Okay, so this could be one thing, this could be one thing. Okay, so this is your first way, very simple way. कि हमको पता था स्ट्रिंग, हमने ऐसे बना लिया. लेकिन दूसरा है कि हमें बार बार यूज़र से भी तो पूछना पड़ सकता है, और मोस्टली मोस्ट ऑफ द टाइम हम चीज़ों को यूज़र से ही पूछते हैं. तो हम देख लेते हैं सेकंड में, यूज़र से पूछना हो तो कैसे करेंगे. तो भैया हम लोग पहले क्या लिखेंगे, पहले हम अपनी स्ट्रिंग को डिक्लेयर करके लिखेंगे. खैर हम चाहते हैं कि उसका साइज़ उसमें 20 करेक्टर्स आने वाले हैं. CLR SER के बाद आएंगे, पहले पूछो यूज़र को, यूज़र को बताओ कि भैया क्या एंटर करवाना है. तो आपने पूछा कि भैया एंटर स्ट्रिंग, स्ट्रिंग एंटर करो, एंटर स्ट्रिंग करने को बोल दिया. तो उसके बाद हम क्या लगाएंगे, स्कैनफ. स्कैनफ में हमें पता है स्ट्रिंग के लिए परसेंटेज लिखते हैं, लेकिन एड्रेस ऑफ नेम नहीं लगाना, सिंपली नेम लगाना. कंसेप्ट क्या कहते हैं कि एरे नेम इज इट्सेल्फ एन एड्रेस, नो नीड ऑफ एम्परसेंड, इसकी ज़रूरत नहीं है. यहाँ पे हमने स्कैनफ कर लिया, यहाँ पे प्रिंट कर लिया. इसको और डिटेल में अच्छे से करने के लिए यू एंटर्ड, हम लोग थोड़ा सा मॉडिफाई कर लेते हैं अपने प्रिंटिंग स्टाइल को. ये हमारे पास सिंपल तरीका हो गया, छोटा सा प्रोग्राम है. हम इसको सेव करेंगे, ऑल टैब सेव, ऑल्ट आर रन. तो हेयर यू सी, ये पूछ रहा है एंटर करने को. चलो इस बार मैं कर लेता हूँ देवेंद्र, एंटर मारा. देवेंद्र को अच्छे से इसने स्कैन भी किया, प्रिंट भी किया, लेकिन ये सिंगल वर्ड था. अब इसमें प्रॉब्लम क्या आने वाली है, प्रॉब्लम ये आने वाली है कि आपको गलती से लगा कि मैं कुछ भी एंटर कर देता हूँ. आपने लिखा पूरा नाम, या ऐसे लिखना चाह, माय स्पेस दे दिया AUP. अब ये मल्टी वर्ड स्ट्रिंग हो गया. ये मल्टी वर्ड स्ट्रिंग कौन हैंडल नहीं कर पाएगा, स्कैनफ हैंडल नहीं कर पाएगा. वो सिर्फ पहला वर्ड को पकड़ेगा माय, और सिर्फ उसी को स्कैन करके उसी को प्रिंट करने वाला है. AUP हो गया लॉस्ट. तो इसका मतलब क्या हुआ कि तुम्हारा जो स्कैनफ है मल्टी वर्ड स्ट्रिंग को हैंडल ही नहीं करता. तो हैंडल नहीं करता तो सॉल्यूशन क्या होगा. उस सॉल्यूशन के लिए हम कहाँ जाते हैं, अपने थर्ड वे पे. अब थर्ड वे क्या कहता है, वो ये कहता है कि ठीक है स्कैनफ की जगह पे क्या यूज़ कर लो, कि भैया आप गेट्स और पुट्स यूज़ कर लो. तो थर्ड वे ये बताने वाला है कि भैया एक होता है गेट्स फंक्शन, और प्रिंट करने के लिए होता है पुट एस फंक्शन. इनको यूज़ कर लो. कैसे, प्रिंट ऑफ रहना चाहे प्रिंट ऑफ कर लो, नहीं तो गेट एस और पुट एस भी यूज़ कर सकते हो. तो इसके लिए मैं एक काम करूँगा कि इस पूरे कोड को मैं करता हूँ फिलहाल थोड़ी देर के लिए कमेंट, सिर्फ ये बताने के लिए कि गेट एस और पुट एस कैसे काम करेंगे. ठीक है, तो हमारे पास पहला पुट एस लिखा, हमने यूज़र से कहा कि भैया एंटर स्ट्रिंग, जैसे हम लोग प्रिंट ऑफ में बोलते हैं. फिर हमने गेट एस लिखा, और जो अपनी स्ट्रिंग है ऊपर नेम में एंटर करवा दिया. अगेन एड्रेस ऑफ ऑपरेटर लगाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि नेम अपने आप में एक एड्रेस है. देन हमने बताना है कि भैया यू एंटर्ड, एंड देन अगेन दोबारा से पुट एस लिख करके जो भी मेरे नेम नाम के वेरिएबल में उसको प्रिंट करना चाहता. ओके, एंड व्हाई दिस इज रिस्ट्रिक्शन, व्हाई दिस काइंड ऑफ रिस्ट्रिक्शन इज इन पुट्स, बिकॉज पुट्स कैन हैंडल ओनली वन स्ट्रिंग एट ए टाइम. आप ऐसे नहीं लिख सकते कॉमा नेम समथिंग लाइक दैट, ऐसे नहीं लिख सकते. तो पुट एक बारे में एक स्ट्रिंग को हैंडल करता है, लेकिन प्रिंट ऑफ कर सकता है बहुत सारी चीज़ें जो आपने ऊपर देख लिया यहाँ पे. तो पुट्स में भी अपनी एक लिमिटेशन है, और गेट्स आपकी वो जो मल्टी वर्ड जो लिमिटेशन थी स्कैनफ में उसको दूर कर देता है. अब आप इसको सेव करेंगे, रन करेंगे. तो अब सबसे पहला नोटिस आप यहाँ पे कर रहे हैं कि जैसे ही एंटर स्ट्रिंग करा पुट्स ने, कर्सर को नीचे लिया है. अब जो भी आपने एंटर करना है यहाँ पे माय AUP आप यहाँ पे करोगे, एंटर मारोगे, तो अगले वाले पुट्स ने दिखाया यू एंटर्ड, और फिर उसके बाद वाले पुट्स ने जो नेम में था माय AUP दिखाया. इसका मतलब मल्टी वर्ड स्ट्रिंग आपका अच्छे से हैंडल होने वाला है. ओके, तो हम लोग मल्टी वर्ड को एक बार और चेक कर लेते हैं. बहुत बड़ी स्ट्रिंग भी आप लिख सकते हो. This is first program to get string from user input. Enter मारेंगे तो इतना बड़ा string आप उसको आराम से दिखा पा रहे हो. Okay, but that was not possible in the case of scanf. Okay, ये हो गया हमारा third तरीका.
अच्छा अब सबसे लास्ट तरीका है उसके लिए डेफिनेटली आई विल यूज़ द अनदर प्रोग्राम बिकॉज ऑफ दिस स्पेस लिमिटेशन. सो आई एम गोइंग टू क्रिएट अ न्यू विंडो, देयर न्यू एडिटर विल पॉप अप, देन आई विल सेव दिस प्रोग्राम फर्स्ट. इसको मैं बोलने वाला हूँ पॉइंटर टू डॉट सी, देन द फर्स्ट लाइन इज इंक्लूड stdio डॉट एच, देन सेकेंड लाइन इज योर इंक्लूड कौन आयो डॉट एच, देन योर मेन फंक्शन एंड विद इन द मेन फंक्शन देन योर फर्स्ट मार्कर सी एल आर एस सी आर एंड द सेकेंड मार्कर इज योर गेट सी एच. ओके बिफोर दिस एल आर वी ऑलवेज डू द डिक्लेरेशन. सो कैर नेम लेट से 20 कैरेक्टर्स आई विल पुट इन दिस पुट इन दिस स्ट्रिंग. ओके देन सिंपली व्हाट आई वांट टू यस ओके सॉरी एक्सक्यूज मी फॉर दैट. दिस टाइम आई एम गोइंग टू क्रिएट दिस स्ट्रिंग यूजिंग द पॉइंटर. सो इन द पॉइंटर ऑन द राइट हैंड साइड आई एम गोइंग टू राइट माई ए यू पी. सो व्हाट विल हैपन सिंपली स्ट्रिंग विल बी क्रिएटेड, अ पॉइंटर विल बी क्रिएटेड फॉर इट. नाउ सिंपली यू वॉन्ट टू प्रिंट इट पुट्स देन जस्ट पास दिस पी और यू कैन ऑल्सो राइट द प्रिंट एफ स्टेटमेंट परसेंटेज एंड पास दिस पी दैट्स इट. ओके सेव इट रन इट. सो हेयर यू आर गेटिंग फर्स्ट माई ए यू पी इज गेटिंग प्रिंटेड बाई पुट्स, सेकेंड माई ए यू पी इज गेटिंग प्रिंटेड बाई प्रिंट एफ. ओके so here you see that the simple way. okay and why we are using this approach because in the first approach there was a problem. us problem ko ek baar dekhne ke liye samajhne ke liye thoda sa ye line comment karunga. inko traditional tarike se ya array notation se banaunga. main bolunga mere paas ek string str1 uska size hai 10 aur maan lete hain usme hello rakha hua hai. theek hai hello maine yahi rakh diya double quotes pe. fir ek dusra size hai str2 उसका भी साइज मुझे बताना पड़ेगा कि 10 है. अब मैं यहाँ पे सिंपली एक छोटा सा स्टेटमेंट लिखना चाहता हूँ कि str2 में str1 चला जाए और उसके बाद मैं str2 को प्रिंट करना चाहता हूँ. प्रिंट एफ स्कैन एफ का यूज़ मैं अभी नहीं करना चाहता. ठीक है बहुत सिंपल सा स्टेटमेंट था, प्रोग्राम था, हम इसको रन करना चाहते हैं. मुझे लगा सब कुछ ठीक है रन हो जाएगा पर यहाँ पर एक प्रॉब्लम आ गई. क्या आ गई? एल वैल्यू रिक्वायर्ड. तो जब भी स्ट्रिंग को इस तरीके से बनाया जाता है एरे नोटेशन से बनाया जाता है तो ये वैल्यू प्रॉब्लम आएगी. अब इस प्रॉब्लम का सलूशन क्या है? इस प्रॉब्लम का सलूशन ये है जो अभी हम लोग करने वाले हैं. कैसे करने वाले हैं कि हम इस नोटेशन से नहीं करेंगे इस काम को. इसके लिए हमें यही काम अगर करना है तो मैं बनाऊँगा str1 पॉइंटर str1 उसमें मैं नॉर्मल तरीके से हेलो असाइन कर दूंगा एंड देन सी एच ए आर पॉइंटर str2 और फिर जाके str2 में str1 असाइन करके str2 को प्रिंट कर सकता हूँ. ऑल्ट एफ सेव ऑल्ट आर रन. सो हियर यू सी दैट एवरीथिंग इज वर्किंग फाइन एंड यू आर गेटिंग द हेलो विच इज असाइन टू str2. बट व्हाट विल हैपन, str1 में भी वही पड़ा होगा, str2 में भी वही पड़ा होगा. दोनों के लिए दो एक ही जगह पे स्ट्रिंग है और दो पॉइंटर उसके लिए बन गए हैं, एक str1 और एक str2. अगर आप प्रिंट करना चाहते हो str1 को तो अगेन यू आर गेटिंग द सेम वैल्यू. फर्स्ट लाइन विल प्रिंट str2, सेकेंड लाइन विल प्रिंट str1. यहाँ पर रन करके देखेंगे तो दो हेलो आपको प्रिंट हो रहे हैं. ओके ओके गुड. Okay, so this is the first part regarding the pointer. Let's move to the second part where we will understand few important operations that we perform on the string. Okay, इनको समझने के लिए मैंने यहाँ पे इनको लिख लिया है. तो पहला ऑपरेशन है strlen. नाम से ही पता चलता है कि ये आपको रिटर्न करने वाला है, ये आपको रिटर्न करेगा the length of the स्ट्रिंग. जो भी स्ट्रिंग आप इसे पास करोगे ये उसकी लेंथ को बताने वाला है. बट ये कभी भी इंक्लूड नहीं करेगा, नॉट इंक्लूडिंग योर नल कैरेक्टर. नल कैरेक्टर को छोड़ करके बाकी जो कैरेक्टर बचेंगे वो ये बताने वाला है. ओके क्योंकि सभी को पता है कि अगर किसी ने एक स्ट्रिंग बनाई, मान लेते हैं str1, उसका साइज रखा 10 और यहाँ पे आपने रख दिया हेलो H E L L O और लास्ट में नल करेक्टर डेफिनेटली होगा,
नल करेक्टर होगा, तो जब भी आप सॉरी एक्सक्यूज मी लेट मी इरेज दिस लास्ट कैरेक्टर लाइक दिस. सो व्हाट इज द आइडिया? द आइडिया इज वेरी सिंपल, दैट इज आपने ऐसे एक स्ट्रिंग बनाई. ऐसे स्ट्रिंग बनाते ही होगा क्या मेमोरी में? एच ई एल एल ओ और एक ये नल कैरेक्टर आ गया, ये एक स्ट्रिंग मेमोरी में आ जाएगी. इसमें कैरेक्टर गिनेंगे 1, 2, 3, 4, 5 और इसको भी गिनेंगे तो 6 है. तो टोटल कैरेक्टर कितने आने चाहिए? 6. बट ये क्या कितना बताने वाला है? 6 माइनस 1 5. एस टी आर, अगर आप यहाँ पे एस टी आर एल ई एन लगाओगे तो एस टी आर एल एन कितना देने वाला? 5. ये कभी भी इस लास्ट के नल कैरेक्टर को इंक्लूड नहीं करेगा. ओके, देन एस टी आर लोअर क्या करेगा? अगर मान लो एक स्ट्रिंग रखी हुई है, इसका नाम है एस टी आर वन, पॉइंटर से ये बनाए रखा है, इसमें रखा हुआ एच ई एल एल ओ और आपने ये फंक्शन ऐसे लगा दिया एस टी आर एल डब एल तो है ही, एस टी आर यू पी आर अपर लगा दिया और एस टी आर वन को इसको दे दिया. तो ये क्या करने वाला है? इस स्ट्रिंग को इस स्ट्रिंग में जाएगा और इन सारे लोअर लेटर को अपर केस लेटर में बदल देगा. तो ओरिजिनल स्ट्रिंग में ही काम हो रहा है, कोई एक्स्ट्रा कॉपी क्रिएट नहीं होगी. ये सिंपली उस स्ट्रिंग पे जाएगा और उस स्ट्रिंग पे जाके उन सारे कैरेक्टर को कैपिटल केस में कन्वर्ट कर देगा. तो कैपिटल केस में कन्वर्ट करेगा, अगर वो पहले से कैपिटल केस था तो उसके लिए काम ही नहीं करेगा. एच पहले से कैपिटल था, काम नहीं करेगा, लेकिन ई स्मॉल था तो बड़ा कर देगा. एल भी बड़ा कर देगा, एल भी बड़ा कर देगा, ओ भी बड़ा कर देगा और लास्ट में जो नल करेक्टर है वो तो नल करेक्टर एज इट इज रहेगा, नल करेक्टर में कोई चेंजेस नहीं है. तो ये कौन करेगा? एस टी आर अपर. एस टी आर लोअर क्या करेगा? ठीक उल्टा, स्ट्रिंग पहले से अपर केस में है उसको लोअर केस में कन्वर्ट करने का काम कौन करेगा? आपका एस टी आर लोअर. तो ये दोनों फंक्शन हो गए. अब आ गया एस टी आर सी पी आई, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है. देखिए, एक हमारे पास स्ट्रिंग है एस टी आर वन, एस टी आर वन, और मान लो वो है एच ई एल एल ओ स्लैश 0. उसके बाद एक हमारे पास दूसरी स्ट्रिंग हमने बनाई एस टी आर टू, उसमें हमने कुछ भी नहीं डाला, हमने कुछ भी इनिशियलाइज नहीं करा. मान लेते हैं इसमें 10 कैरेक्टर हम लोग छोड़ के रख देते, यानी कि 10 कैरेक्टर के स्पेस ले लेगा. अब हम चाहते हैं कि ये जो एस टी आर वन में लिखा हुआ है ये कॉपी हो जाए, इसमें ये एच यहाँ आ जाए, ये ई यहाँ आ जाए, फिर एल, फिर एल, फिर ओ, फिर ये नल करेक्टर. तो ये कॉपी कैसे होगा? तो इसके लिए सीधा सा फंक्शन है एस टी आर सी पी वाई. पहला क्या देना होता है? पहले देना होता है टारगेट, कहाँ कॉपी करना है? एस टी आर टू में करना है, कॉमा. फिर सोर्स देना होता है, किसको कॉपी करना है? एस टी आर वन को. तो ये छोटी सी लाइन लिख के हेल एस टी आर वन में जितना भी था वो एस टी आर टू में आ जाएगा. अब एस टी आर वन को भी प्रिंट करोगे तो भी हेलो प्रिंट करेगा, एस टी आर टू को भी प्रिंट करोगे तो भी हेलो प्रिंट करेगा. अच्छा, और एक इम्पॉर्टेंट है एस टी आर कैट. कभी कभी बच्चे एस टी आर कैट और कॉपी में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते, तो बहुत ध्यान से समझने की बात है. एस टी आर कैट, एस टी आर कैट का मतलब है कॉनकैटेनेशन. कॉनकैटेनेशन का मतलब है एक के बाद दूसरे को लगाना, ये हुआ कॉनकैटेनेशन. तो मान लेते हैं हमारे पास एक स्ट्रिंग है एस टी आर वन, वो था हेलो एच ई एल एल ओ और ये लास्ट में नल कैरेक्टर. फिर हमारे पास एक दूसरी स्ट्रिंग थी एस टी आर टू, उसमें भी कुछ पढ़ा था, मान लो बी वाई ए स्लैश एन, ये पढ़ा था. अब आपने कॉनकैटेनेट करना है, इस वाले स्ट्रिंग को इसके पीछे लगाना है. तो कैसे करेंगे? एस टी आर सी ए टी कैट. फिर पहले लगाते हैं टारगेट, टारगेट क्या है? एस टी आर वन पे लगाना है, कॉमा, किसको लगाना है? एस टी आर टू को. एस टी आर टू हो गया सोर्स. तो ऐसा कर देने से एस टी आर वन चेंज हो जाएगा. एस टी आर वन, अब जो नया वाला एस टी आर वन बनेगा उसमें पहले से एच ई एल एल ओ और एक नल कैरेक्टर था, अब ये नल कैरेक्टर को हटा के इसकी जगह पे डाल देगा बी वाई ई और लास्ट में एक ही नल कैरेक्टर रखेगा. तो ये वाला काम कौन करने वाला है?
ये एस टी आर कैट करने वाला, लेकिन एस टी आर टू में चेंज होगा? नहीं, एस टी आर टू एज इट इज़ वही रहेगा। एस टी आर टू में पहले भी बी वाई ई और नल कैरेक्टर पड़ा था, ये एज इट इज़ रहेगा, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा। ओके, सो दिस इज़ वट कॉन्कैटेनेशन ऑपरेशन। ओके, सो लेट्स ट्राई टू इम्प्लीमेंट, ट्राई टू वेरीफाई देयर इम्प्लीमेंटेशन। सो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग सिंपली एक छोटा सा नया प्रोग्राम लाएंगे, नया विंडो, नया एडिटर विंडो ओपन हुआ, F5 बड़े इसके पहला क्या करेंगे, सेव कर लेंगे, इसको रख देता हूँ मैं पॉइंटर 3.c, ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, कोई बात नहीं, ओवरराइट होने दीजिए, इंक्लूड stdio.h, देन सेकेंड लाइन इंक्लूड कोन आयो conio.h, देन योर मेन फंक्शन विद इन द मेन फंक्शन कर्ली ब्रेसेस स्टार्ट टू मार्कर clrscr फर्स्ट मार्कर सेकेंड मार्कर गेट ch। ओके, बिफोर clrscr वी रिजर्व दिस स्पेस फॉर द डिक्लेरेशन पर्पज। पहला क्या लिखना है, पॉइंटर नोटेशन से str1 मान लेते हैं, इसमें कोई चीज़ कैपिटल में दे देते हैं hello, और फिर कैर पॉइंटर वाले नोटेशन से str2, इसमें कुछ चीज़ें स्मॉल में दे देते हैं हेलो, या कुछ और छोटा सा वेलकम, हेलो वेलकम, ये स्मॉल में दे दिया। पहले हम इन दोनों की लेंथ निकाल के देख लेते हैं, इनकी लेंथ को स्टोर करने के लिए हम दो वेरिएबल बना लेते हैं len1 एंड len2। छोटा सा स्टेटमेंट लिखना, len1 निकालने के लिए strlen लगाया और str1 को इसमें पास कर दो, तो str1 की लेंथ कहाँ आ जाएगी, le1 में, le1 len2 में हमने strlen फंक्शन लगाया और str2 को पास कर दिया, तो str2 की लेंथ निकालेगा, कहाँ डाल देगा, len2 में। अब हमें प्रिंट करके देखना, तो printf first string length is %d और जो भी हमारा len1 वेरिएबल है उसको सप्लाई कर दो, देन printf second string length is %d और यहाँ पे len2 को भी प्रिंट कर देंगे। ओके, दोनों इन जो आउटपुट है न्यू लाइन में मुझे चाहिए, तो हर किसी के आगे एक \n लगा देंगे न्यू लाइन करेक्टर, आई थिंक देयर इज नो प्रॉब्लम। लेट्स सी, यहाँ पे hello, देयर आर टोटल 1 2 3 4 5 कैरेक्टर हैं, ऐसी नीचे वाले में कुछ ज़्यादा कैरेक्टर, वो प्रिंट होने चाहिए। सेव करेंगे, रन करेंगे, तो यू विल सी दैट इन द फर्स्ट स्ट्रिंग देयर आर 5 कैरेक्टर्स, इन द सेकेंड स्ट्रिंग देयर आर 7 कैरेक्टर्स, बट एक्चुअली जब ये कंप्यूटर में स्टोर हुआ होगा, इन 5 कैरेक्टर के बाद में एक और कैरेक्टर होगा नल कैरेक्टर, वो काउंटिंग में नहीं आएगा। ओके, तो ये है हमारा पहला ऑपरेशन, क्या, strlen समझ में आ गया। अब हम दूसरा ऑपरेशन समझ लेते हैं, और दूसरा ऑपरेशन क्या है, उसके लिए हम सिंपली ये वाले कोड को कर देते हैं कमेंट, और दूसरा ऑपरेशन का कोड नीचे स्टार्ट कर देंगे, या इसको नीचे फ्लो कर देते हैं और ऊपर से हम यहाँ पे दूसरे कोड को लिखना शुरू कर देते हैं। क्या चाहिए मुझे, पहले वाले स्ट्रिंग को करना है लोअर और दूसरे वाले स्ट्रिंग को करना है अपर, तो बहुत सिंपल है, str पहले को करना है लोअर, तो lwr और इसमें पास कर दो str1, देन strupr दूसरी वाली स्ट्रिंग को क्या करना है अपर, तो str2 पास कर दो। अब दोनों को प्रिंट करके देख लो कि क्या हुए, तो इस बार मैं प्रिंट कर रहा हूँ पुट से, puts पुट्स str1 को भी चेक कर लो और पुट्स str2 को भी चेक कर लो। ओके, लेट्स चेक इट, रन, सो हेयर यू सी दैट हेलो कैपिटल में लिखा था, स्मॉल में हो गया, वेलकम आपका स्मॉल में लिखा था, कैपिटल में हो गया, तो दोनों फंक्शन अपना काम कर रहे हैं। अच्छा, तीसरा है कॉपी करने का, कॉपी करने के लिए मैं इसी वाले एग्जांपल में दो चीज़ें पढ़ा लेता हूँ, एक नया वेरिएबल क्रिएट कर, एक नया स्ट्रिंग क्रिएट कर लेता हूँ और उस वाले कोड को हम लोग यहाँ पे मेंटेन करेंगे। तो नया वाला स्ट्रिंग कैसे मेंटेन, एक नया स्ट्रिंग बना लेते हैं, मान लेते हैं char पॉइंटर str3। अच्छा, साइज इसमें साइज बताने की ज़रूरत हमें है नहीं, सिंपली अब यहाँ पे करेंगे, तो हम क्या करना चाहते हैं, str3 में str2 को कॉपी करना चाहते हैं, तो मुझे पता है strcpy पहले क्या देते हैं टारगेट, तो str3
और फिर देते हैं सोर्स str2 को मुझे करना है। ऐसा करने के बाद में मैं प्रिंट करना चाहता हूँ, तो पुट्स str3, तो 3 को प्रिंट करके देखेंगे कॉपी हुआ कि नहीं। लेट्स सी, तो कॉपी हो गया आराम से, str3 में वेलकम गया और वेलकम फिर मैंने प्रिंट करके देख लिया, तो strcpy भी काम कर रहा है। अब लास्ट चीज़ है str concatenation। कॉन्कटेनेशन कैसे देखा जाता है? कॉन्कटेनेशन strcpy जैसा ही है लेकिन वो कुछ स्पेशल काम करता है। वो क्या करता है, दूसरे स्ट्रिंग को पहले स्ट्रिंग के पीछे लगाता है। तो जैसे मान लो मुझे str2 को str1 के पीछे लगाना है, तो मैं क्या लिखूंगा, strcat, कैट। पहला क्या है, पहली स्ट्रिंग str1, दूसरा क्या है, दूसरी स्ट्रिंग str2। तो str2 str1 में लग जाएगा। अब str1 तो चेंज हो जाएगा, तो अगर मैं str1 को प्रिंट करूँ तो वो चेंज वाला दिखाएगा, अगर मैं str2 को प्रिंट करूँ तो वो ओरिजिनल ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। सिंपली इस प्रोग्राम को रन करते हैं, सेव करते हैं, तो हेयर यू सी दैट फर्स्ट str1 चेंज हो गया, उसमें str2 लग गया। कैसे लगा, HELLOVWELCOME। अच्छा, और ऐसा कर देने से W भी चला गया, अगर W में कुछ प्रॉब्लम आए तो str2 में वेलकम ही रह गया, बिकॉज सर्टन ऑपरेशन ऑन टू द स्ट्रिंग, सो वी आर गेटिंग दिस प्रॉब्लम। ओके, सो इन दिस वे यू आर यू कैन सी दैट वट द str cat डज, वट द strcpy डज, strlwr का मतलब क्या है, str upper का मतलब क्या, और str len क्या है। तो पांच ऑपरेशन आपने अच्छे से डेमोन्स्ट्रेशन करके देख लिए, सो नाउ होप यू आर गेटिंग गुड अंडरस्टैंडिंग अबाउट द स्ट्रिंग। ओके, सो लेट मी वाइंड अप क्विकली, समराइज द टुडेज डिस्कशन अबाउट द स्ट्रिंग। सो फर्स्ट थिंग यू प्लीज नोटिस अबाउट द स्ट्रिंग इज दैट द डेफिनेशन ऑफ द स्ट्रिंग, अ स्ट्रिंग इज अ ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स दैट हैज अ स्पेशल कैरेक्टर विच इज कॉल्ड नल कैरेक्टर एट द एंड। ओके, although it is not displayed, it is not available in the counting while you are doing the str len operation, but it actually presents. hum as a programmer apni string ko kuch bhi string ho hamari double quotes mein likh dete hain, but technically wo as an array of character, aur us character array of character mein last mein ek null character terminator symbol ke taur pe aayega। चार तरीके से हम लोगों ने एरे के स्ट्रिंग के साथ में डील करना सीखा। ये सबसे सिंपल तरीका डिक्लेरेशन इनिशियलाइजेशन एरे नोटेशन से करके प्रिंट ऑफ करने के लिए स्कैन परसेंटेज का यूज हम लोग करने लगे। सेकेंडली, अगर हमें यूजर से पूछना है तो हम स्कैनएफ यूज कर सकते हैं, बट स्कैनएफ में एक लिमिटेशन है, क्या ये मल्टी वर्ड स्ट्रिंग को हैंडल नहीं कर पाएगा। अगर मल्टी वर्ड स्ट्रिंग को हैंडल करना है तो फिर आपको क्या चाहिए, गेट्स एंड पुट्स चाहिए। पुट्स क्या हो गया, प्रिंट करने के लिए, गेट्स क्या हो गया, स्कैन करने के लिए। पुट्स की भी अपनी लिमिटेशन है कि वो एक बारी में एक ही स्ट्रिंग को प्रिंट कर पाएगा। ओके, देन लास्ट थिंग, सबसे इंपॉर्टेंट तरीका क्या है कि अगर आपको बहुत अच्छे से स्ट्रिंग के ऊपर में काम करना है तो यू ऑलवेज प्लीज क्रिएट स्ट्रिंग यूजिंग द पॉइंटर नोटेशन। तो पॉइंटर नोटेशन से कैसे करते हैं, केवल पॉइंटर पी बनाया, राइट साइड पे स्ट्रिंग को असाइन कर दिया। ओके, प्रिंट करने के लिए पुट्स और प्रिंट एफ कोई भी तरीका आप यूज कर सकते हैं। ओके, व्हाई दिस पॉइंटर नोटेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज जब एरे नोटेशन से आप स्ट्रिंग बनाते हैं और कभी भी असाइनमेंट करने की जरूरत पड़ेगी तो यह पॉसिबल नहीं होता है। ये भी काम करना है, पॉइंटर नोटेशन से आराम से ईजिली हो जाता है, तो हम लोग करते हैं। इसके बाद जब भी हम ये ऑपरेशंस को पढ़ेंगे तो हम लोग अपने स्ट्रिंग को पॉइंटर नोटेशन से बना रहे होंगे, देन दीज ऑपरेशंस आर परफॉर्मिंग वेल ऑन टू दी स्ट्रिंग्स। ओके, लेंथ निकालनी है str len, लोअर केस में कन्वर्ट करना है strlwr, अपर केस में कन्वर्ट करना है strupr, कॉपी करना है एक स्ट्रिंग को दूसरी स्ट्रिंग से strcpy, टारगेट को पहले लिखते हैं सोर्स को बाद में लिखते हैं, और कॉन्कटेनेशन करना है तो strcat, जिसमें पहली स्ट्रिंग पहले लिखेंगे, सेकेंड स्ट्रिंग को बाद में लिखेंगे। ओके, सो विद दिस आई एम कंक्लूडिंग दिस सेशन ऑन दिस स्ट्रिंग, सो आई होप यू आर गेटिंग अ गुड अंडरस्टैंडिंग अबाउट द स्ट्रिंग। सो थैंक यू गाइज, थैंक यू फॉर लिसनिंग पेशेंटली, वी विल मीट इन अनदर लेक्चर सून, टिल देन बाय बाय, टेक केयर एंड एंजॉय द लाइफ। ओके, थैंक यू।